बता दूं मैं 75 डेज का चैलेंज करने वाला हूँ। गोली मार अब, फाड़ दे। क्या हो गया? बट मैंने साथ साथ में 75 डेज मैंने ऐसे ही बैग उतार लो। हर हर महादेव। तो 75 हार्ड डे का पहला दिन आज मैं सुबह उठते ही पहले भगवान का नाम लिया, रूटीन में जो होता है। उसके बाद मैं उठ के फ्रेश वगैरह होकर मैंने वार्म वगैरह स्टार्ट किया, जंप्स किए, जंपिंग जैक्स किए, उसके बाद हाई नीज, उसके बाद माउंटेन क्लाइंबिंग करके मैंने किया पुशअप्स, और सेकंड मैंने बॉल पुशअप्स किए। पुशअप के बाद मैंने किया प्लैंक करके मैं हो गया फ्री। बट मैं आज उसके बाद कुछ डाइट खा नहीं सकता था, मैं शाम को फिर चला गया जिम में क्योंकि मेरा फास्ट था आज। मैंने किया स्क्वाट्स का वार्म, मैं ज़रा हैवी वर्कआउट नहीं करने वाला आज। स्क्वाट्स का वार्म करके मैंने लेग एक्सरसाइज स्टार्ट कर दी। एक्सरसाइज खत्म करते ही मैंने कर दिया कार्डियो स्टार्ट। मैंने पहले की स्किपिंग, उसके बाद मैंने किए स्पाट लगाने के बाद मैंने की साइड जंबल्स, उसके बाद मैंने किया क्रंचीज। देन मैंने खाया फ्रूट खा के मैं हो गया फ्री। और ये रहा आज का ब्लॉग। सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। दिस इज साहिल। सब अच्छे होंगे। सो फाइनली गाइस, आज का ब्लॉग शुरू करें अपने रूम से। गाइस आज का ब्लॉग सबसे ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज मैं एक चैलेंज एक्सेप्ट कर रहा हूँ जो कि बहुत बड़ा चैलेंज है मेरे लिए। सबके लिए चैलेंज मुश्किल ही होते हैं बट मेरे लिए तो ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। गाइस ये आपको बात बताऊंगा, मैं राइडिंग गियर पहनने के बाद मैं यूं गया और यूं आया। सो गाइस फाइनली मैं वापस आ चुका हूँ राइडिंग गियर पहन के। तो गाइस मैं आपको बता दूं, मैं 75 डेज का चैलेंज करने वाला हूँ। जो कंटिन्यू मेरे ब्लॉग्स आएंगे वो 75 डेज तक के लिए आएंगे। Oh my God! Wow! 75 डेज कंटिन्यू ब्लॉगिंग करना मेरे लिए तो इम्पॉसिबल था, बट फिर भी मैंने अपने आप माइंड को सेट किया। बहुत ज़्यादा टाइम लिया इसके लिए। मैं आपको पहले भी बताता था बड़े दिनों ब्लॉग से कि मैं कुछ नया करने वाला हूँ। तो गाइस आज से वो ब्लॉग मैं शुरू कर रहा हूँ। गाइस आपके लिए आज का पहला दिन मेरा ब्लॉग के लिए सबसे अच्छा होने वाला है क्योंकि आज मैं बूजा को बाहर निकाल रहा हूँ। बूजा से ब्लॉग बनाएंगे, फर्स्ट ब्लॉग बूजा से होगा। तो बाकी मैक्सिमम ब्लॉग्स बूजा पे भी आएंगे और ड्यूक पे भी आएंगे। तो गाइस अभी बूजा को निकालते हैं बाहर। बाकी की इंटरेस्टिंग बातें मैं आपको बताऊंगा बाइक पे। तो चलो गाइस फटाफट निकलते हैं, मिलते हैं आपको रोड पे। सो फाइनली गाइस बूजा आ चुका है बाहर। इसको हमने बाहर निकाला आज बड़े दिनों के बाद। चलो इसे करते हैं कोल्ड स्टार्ट। ओ गाइस ये हो चुका है कोल्ड स्टार्ट। तो चलो हम निकलते हैं। 346 minutes later. सो फाइनली गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं पेट्रोल पंप पे यार। पहले मेरी बाइक का पेट्रोल बिल्कुल भी नहीं था, तो पहले पेट्रोल फिल करवाते हैं फिर यहाँ से निकलते हैं। गाइस फाइनली पेट्रोल वगैरह डलवा लिया हमने, तो अभी निकलते हैं पेट्रोल पंप से बाहर। हमारा बंदा भी आ चुका है। चलो आवाज़ सुना गाइस, आवाज़ सुना इस बाइक की। ओह गाइस बड़ी खतरनाक आवाज़ है यार। अभी इसमें ना डीबी किलर इंस्टॉल करवाएंगे क्योंकि डीबी किलर इंस्टॉल करवाएंगे उसकी वजह से क्या होगा, इसकी आवाज़ भी बंद हो जाएगी। ये कहता है यार इतनी ज़्यादा शोर करती है ना ये। तो चलो पहले जाते हैं आरएसपुरा, फिर उसके बाद बाकी काम करते हैं सारे। गाइस बूसा भी बहुत ज़्यादा लाउड है यार। अब आपको लोगों को आवाज़ सुनाई देती है नहीं देती ये नहीं पता, पर बूसा बहुत ज़्यादा लाउड है यार, बहुत ज़्यादा लाउडनेस करती है यार ये भी। सुपर बाइक की तो बात ही अलग है यार, भले इसकी आवाज़ डिफरेंट होती है ना उस चक्कर में। सो गाइस थोड़ी बाइक भगाते हैं। अभी हम लोग आ चुके हैं आरएसपुरा। ओहो गाइस बड़ी ज़रा पावर यार। मैं ड्यूक ना समझ बैठूँ, उसको मैंने बड़ी दिनों बाद निकाला है बाहर। इतनी ज़रा खींचती नहीं यार ये। ओफ भाई मैंने अभी भगाया है इसको तब से। अब मैं इसको ड्यूक समझ के ना खींच बैठूँ कहीं, क्योंकि ड्यूक फिर भी है कि कंट्रोल में रहती है, ये कंट्रोल में नहीं आएगी। तो गाइस अभी हम लोग आए हैं आरएसपुरा में। तो पहले हम इसका डीबी किलर का एक इंस्टॉल करवाना है हमने बाइक पे, क्योंकि डीबी किलर ऑलरेडी मिलता है हमें साथ, हमने लगाया नहीं है। तो एक डीबी किलर लगवाएंगे और इसकी बैटरी का प्रॉब्लम है, एक बैटरी लगवाएंगे। गाइस फाइनली भैया भी दुकान पे नहीं थे तो बैटरी नहीं एक्सचेंज हो पाई। तो अभी हम लोग निकल गए अपनी राइड के लिए। तो हम आते हुए देखेंगे अगर भैया शॉप पे होंगे तो हम बैटरी चेंज करवाएंगे इसकी यार। ओह गाइस इसको भगाने में बड़ा मज़ा आता है यार। जब ये निकलती है ना यार चीर फाड़ देती है पता है। तो गाइस मैं पहले बता रहा है कि ड्यूक का ना मैं कर बैठूँ, उसको ड्यूक ना ले बैठूँ कि मेरी ड्यूक है ये, तो वरना ये ना कि हाथ से निकल जाए। मैं बता रहा हूँ काफ़ी दिनों बाद बैठा हूँ इस पर। मैं मैक्सिमम अगर आपको बताऊँ मैं इसमें 10 से 12 दिन के बाद बैठा हूँ। तो यार मेरा हाथ कैसे बैठेगा अभी, तो क्योंकि मैं उसके तब से चला रहा हूँ ड्यूक कंटिन्यूसली। तो ड्यूक में यही थोड़ा फ़र्क है, थोड़ा कि हम कंट्रोल कर सकते हैं ड्यूक को। तो गाइस इस बार क्या हो रहा है कि इस बार मुझे स्पेशली वहाँ जाना है, जाके मुझे वहाँ माथा टेकना है। मैं आपको बाकी बातें बताऊँगा मंदिर के अंदर ही। चलो पहले पहुँचते हैं कोटली शिव मंदिर, फिर आपको बाकी एक सीक्रेट की बात बताता हूँ कि मसला आखिर है क्या। गाइस फाइनली आ चुका हूँ मैं कोटली शिव मंदिर यार। मैं आपको बाकी बातें बताता हूँ यहाँ पे। गाइस फाइनली मैं आपको बात बताने वाला था,
रहा हूँ वो मैं स्टार्ट कर चुका हूँ आज से। बट मैंने साथ साथ में 75 डेज मैंने ऐसे ही मंदिरों में आना है। हर एक मंदिर, अभी वो जम्मू में कौन सी लोकेशन पे मुझे नहीं पता, पर 75 डेज मुझे 75 मंदिर जो भोले बाबा के मंदिर है मुझे वो चूज़ करने हैं, मुझे वहाँ माथा टेकना है। बाकी ब्लॉगिंग तो साल में चलती रहेगी, छोटी मोटी रील जो आपकी आती रहेगी बनती रहेगी गाइज। अब डेली के लिए सपोर्ट करना, अब डेली ब्लॉग में 75 डेज बनाऊंगा। अब बाकी सपोर्ट भगवान की, कैसा मेरा ब्लॉग चलते हैं कैसे नहीं। चलो गाइज मिलते हैं आपको बाइक। 12 seconds later. अभी हम मंदिर से निकल रहे हैं बाहर, तो चलो बाइक्स करते हैं स्टार्ट। हम निकलते हैं हरिंग रोड वाली साइड। गाइस बंदा मार रहा है, बिल्ली मार रहे हैं, मैं चलते चलते मार, ओए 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 इधर मार आके। गाइस क्रैश करने लगा था पहले, चल। हाँ सही है गाइस, अब तो आराम से उठा रहा है ये। हाँ Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. गाइस आज मेरा फास्ट था, तो चलो यार मैं सोचा जूस वगैरह पी लेते हैं, क्योंकि फास्ट में जूस तो पीना ज़रूरी है ना यार। सो गाइस फाइनली हम लोग निकल रहे हैं अभी यहाँ से। हमने शेक वगैरह पी लिया क्योंकि मेरा फास्ट था आज। क्या हो गया है? क्या हुआ? पहले का फट रखा था, बोल दिया भैया फाड़ वो तेरी यार रैप यार, अभी नहीं है भैया यार। ओहो आपसे हुआ है? ओ बुरा पहले का फटा यार भैया, पहले फटा ही नहीं था यार, मैंने ओ गाइस यार यहाँ तो पंगा पड़ गया यार, ये तो रैप फट गया यार। तो बैठ के देख रहा था एक, ओ यार उसने हाथ रखा होगा सिर्फ। अब भी फटा यार, ये पहले का कहाँ से फट गया यार भैया? ओले यार फटा था मैं तो, कोई बात नहीं, चल कोई चक्कर नहीं, कोई चक्कर। आपसे तो नहीं फटा ना? आपसे फटा है? मेरे से नहीं फटा। ओ यार रैप फट गया यार पूरा। यार इसको फाड़ दे यार, इसको गोली मार, अब फाड़ दे। ओह यार ओहो गाइस ये देखो रैप पूरा ख़राब हो गया यार। भैया बोले मेरे से हुआ नहीं है, बट यार देखो ओले यार काट देते गाइस ये फट गया रैप सारा। ओले गाइस भैया तो ऐसे खड़े थे बोरे, मैंने पर लगता नहीं है किससे फटा, कुछ पता नहीं है यार। शेक भी नहीं खड़े थे यहाँ पे, ये तो हमें चट्टी पड़ गई यार उल्टी। हाँ पहले से फटा था वो रहा, पहले से फटा था। पहले नहीं फटा था बनो, कैमरे में चेक करना ना, कैमरे पर चल जाएगा। यार, नहीं फटा पहले से यार। वो बोल रहा है पहले से नहीं फटा था यार। चलो कोई चक्कर नहीं यार, कोई चक्कर नहीं, फट गया सो फट गया अभी यार। उतार दे उधर से भी गाइस, ये देखो रैप सारा उतार दिया हमने यार, पूरा का पूरा रैप फाड़ दिया यार। छोटी सी गलती की वजह से ना वैसे में रैप फाड़ना पड़ा पूरा। क्या हाल है, ठीक हो? गाइस बच्चे आ गए यहाँ पे कितने सारे। गाइस बच्चे पूरे थ्रोटल के लिए। गाइस सारा रैप खराब हो गया बंदे का यार, बड़ी ज़्यादा मुसीबत पड़ी। देखो पूरा का पूरा रैप उतार दिया हमने। अरे यार वो बोरा मैंने फाड़ा नहीं है, बट उसकी भी गलती क्या हो सकती है यार, वो बोरा मैं वैसे सिर्फ बैठा हूँ उसके ऊपर। चलो गाइस अब जो होना था हो गया, जो बाकी रैप रह गया वो उतारते हैं हम आगे जाके, थोड़ी सी बाइक को खींचते हैं यहाँ से। ओहो गाइस बहुत भागती है यार, ये बहुत ब्रूटल है यार। गिरना नहीं सर, आराम से चल। ओह प्रैक्टिस कर, प्रैक्टिस चल। ऐसे में प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत है यार, अगर हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना तो हमारी बिल्ली अच्छे से आएगी भी नहीं यार। ऐसे बच्चे बोले राइड चाहिए इनको देता राइड। आपने तो ली थी ना एक बार? इसका रिएक्शन लिया था, मैंने मैसेज किया था। आपने भी किया था। चल ऐसे वो बिल्ली मारने की प्रैक्टिस कर रहा है अभी। आराम से बैलेंस करो, ऊपर कर, ऊपर। हाँ ये ठीक थी। हो ये सही उठी थी यार। बैग उतार लो गाइस, बंदे को राइड देने लगे यार हम। पास पकड़ के बैठ, पकड़ के आगे हो जा। पावर यार, पावर है यार गाइस, बहुत औसम पावर है इसकी यार। डर गया? अब मैं भी डर जाता हूँ पता है कई बार, इसकी पावर ही बहुत ज़्यादा है यार। टेनर से ज़्यादा इसकी पावर? ज़्यादा ही होगी, मैंने कभी ड्रैग नहीं लगाई वैसे। गाइस खतरनाक फ्लाई बैक था यार, मज़ा आ जाता है पता है। गाइस 200 के करीब पहुंच गई थी पता है, 200 के करीब, शायद 200 क्रॉस भी कर गई हो। गाइस बंदा पहले डर गया था पता है। क्या लगा? ठीक लगा? अच्छे से टाइट पकड़ ले। गाइस अभी सेकंड बंदे की बारी है।
बहुत औसम पावर है यार इसकी, बहुत भागती है यार। बहुत भागती है। गाइस बैक फायर मार रही है, पता है बैक फायर खतरनाक लगती है यार, ये भी उड़ती है यार। ओहो गाइस अब थर्ड बंदा रेडी है, थर्ड बंदा बोल रहा है मैंने राइड लेनी है। कैसा लगा? ठीक है। गाइस ये सेकंड अटेम्प्ट, थर्ड अटेम्प्ट है गाइस हमारा। गाइस खतरनाक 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 पावर करती है, खतरनाक यार। चलो गाइस अब भगाते हैं फिर से। ओए होए क्या पावर है यार, पता है काम जाते हैं, पता है बंदे यार, सीरियसली बताऊं तो कितनी लाउड है यार, ये बहुत ज़्यादा लाउड है यार। ओह माय गॉड। इसका पटका पका कहता है मेरा खुल गया यार, खुल गया। इसका पटका खुल गया यार, बांध अच्छे से, बांध टाइट कर ले। ओ देख गाइस जब हम लोग निकल चुके हैं वहाँ से। इसकी बाइक की आवाज़ भी, साउंड बहुत प्यारी है यार, साउंड इतनी प्यारी है इसकी बाइक की भी यार। गाइस बच्चों का रिएक्शन देखो यार, कितने प्यारे हैं बच्चे। ठीक हो? गाइस बच्चे बड़े प्यारे होते हैं यार। गाइस अभी लगेगी हमारी यहाँ से ड्रैग रेस। गाइस यहाँ भी बच्चे यार, यहाँ भी बच्चे हैं। ओहो गाइस बड़ी पावर है यार इसमें, रुकता नहीं है यार एक तो ये। गाइस ड्रैग रेस लगी है हमारी छोटी सी, यहाँ पे टर्निंग है, मुझे लीन करना पड़ेगा, मतलब मुझे। ओ यार आराम से, इसने कैसे कट मारा बंदे के ऊपर से यार। सुपर बाइक से ड्रैग रेस लगाएगा आराम से। मैंने कहा मत भगा, मेरे 5th गियर पे चल रही है, मैं आराम से चल रहा था यार। भगा ले फिर, भगा ले, भगा फिर, भगा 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 भगा। गाइस मैं नीचे नहीं उतारने वाला, मेरी बाइक नीचे से लग जाएगी, तभी मैं नीचे नहीं उतार। खैर पूरे को रॉन्ग साइड भाग गया। गाइस खतरनाक वाली ड्रैग रेस लगी हुई है हमारी यार, वो भी रुकने पे नहीं आ रहा है पता है, क्योंकि ट्रैफिक है ना बहुत सारा यहाँ पे, और वो रुक नहीं रहा। और आराम से चला, आराम से यार, वो देखो रुक नहीं रहा वो। अरे भाई क्या कर रहा है, आराम से चल यार, मुझे भी इसके साथ भगानी पड़ती है यार। गाइस देखो ये मान नहीं रहा इस रोड पे, मैं इसको खुद नहीं पकड़ रहा यार। अब बोलो आराम से चले तो ठीक है। तो गाइस कितनी ज़्यादा स्पीड पावर, गाइस मैं 100 के ऊपर चल रहा हूँ। गाइस नियर अबाउट 100 है यार। गाइस बच्चे रिएक्शन दे रहे थे यार।
गाइस बच्चे रिएक्शन दे रहे हैं यार। बच्चे आवाज़ें मारते गाड़ी से यार, हमने ध्यान नहीं दिया। वहाँ कैसे रुके यार, हम लोग है तो ट्रैफिक में ना, इसलिए। गाइस बहुत ज़्यादा बैक फायर मार रही है यार ये सेकंड वे ना। गाइस पहले इसको डीपी किलर फिट करते हैं यार अभी हम, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ना आवाज़ कर रही है। गाइस अभी बंदा ना पहले डीपी किलर लगाएगा इस पर। डीपी किलर के हम एक चीज़ देखते हैं, पहले इसकी आवाज़ कितनी है, फिर डीपी किलर से कितनी कम होती है। जब आवाज़ सुनो उसकी आवाज़ कितनी है, दिखाना डीपी किलर दिखाना। गाइस देख लो कितनी आवाज़ की लगाना, ये आवाज़ देना आवाज़। हाँ गाइस ये कम होगी आवाज़, बड़ा कंट्रोल पड़ जाता है गाइस डीपी किलर से। तो गाइस अभी डीपी किलर फिट करवा रहे हैं, चलो कर दो फिट भैया। गाइस बच्चों का रिएक्शन देखा यार। आवाज़ सुन ली आपने, कैसी थी आवाज़ यार डीपी किलर? अच्छा लगा ही नहीं नेट अभी। गाइस अभी तो नेट ही लगा इसको यार। वैसे तो आवाज़ तो टोटली बंद हो गई, आपको आवाज़ सुना दी है मैंने। तो अभी बाइक निकालते हैं, फिर मिलते हैं आपको। गाइस अभी हम निकल गए हैं शॉप से, डीपी किलर लगा लिया हमने। देखो अभी आवाज़ कितनी ज़्यादा कम हो गई यार। गाइस देखो कितनी कम आवाज़ हो गई यार, बिल्कुल आवाज़ ही नहीं है अभी इसकी बाइक की। अच्छा है ना यार, पर डीपी किलर के बिना जो आवाज़ का मज़ा था ना, वो तभी आता है। अब देखो मेरी बाइक लाउड है ना, है तो मज़ा निकलवा देंगे फिर से यार, ऐसे मज़ा नहीं आएगा। भाई ये बहुत भागती है यार। गाइस बहुत शोर करती है, लोग रुक जाते हैं यार, पता है बहुत ज़रा शोर करती है यार ये, लोग थम जाते हैं यहाँ पे होते हैं ना। ये देख और रॉन्ग साइड से घुमा रहा है भाई, और देख, अरे रॉन्ग साइड से मत घुमाया कर यार। गाइस होप सो आपको ब्लॉग आज का अच्छा लगा हो यार, जितना अपने तरफ से हमने कर सके हमने किया। आज मेरा फर्स्ट ब्लॉग था 75 डेज चैलेंज वाला। गाइस ऐसे ही डेली आपके लिए ब्लॉग आते रहेंगे। अब देखो मुझे डेली कैसे कैसे ब्लॉग्स बनाने हैं मुझे कुछ नहीं पता, बट मुझे अब भोले बाबा के भरोसे रहना है यार, वही मेरी मदद करेंगे। अब वो नहीं वैसे मैं ब्लॉग्स निकालूंगा आपके लिए। तो चलो गाइस मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में।